मध्य प्रदेश और राजस्थान में हाल ही में कोल्ड्रिफ्ट नामी कफ सिरप यानी खांसी की दवा से 25 बच्चों की मौत हुई। जांच के दौरान इस दवा में डाइथिलीन ग्लाइकॉल नामी जहरीला कीमियाई मादा पाया गया। कफ सिरप्स में डाइथिलीन ग्लाइकॉल से बच्चों की अमवात का ये पहला वाकया नहीं है। 1972 में पहला ऐसा मामला दर्ज किया गया जब मद्रास यानी मौजूदा चेन्नई में 15 बच्चों की मौत हुई। 1986 में मुंबई में 14, 1988 में बिहार में 11, गुड़गांव में 1998 में 33 और 2019 में उधमपुर जम्मू में 11 बच्चे मारे गए। साल 2022 में अफ्रीकी मुल्क गाम्बिया में 66 से जायद और उज़्बेकिस्तान में 18 बच्चे खांसी की दवा पिलाए जाने के बाद फौत हुए और बाद में पता चला कि हिंदुस्तान की ही एक कंपनी के जरिए बनाई गई कफ सिरप में ये डाइथिलीन ग्लाइकॉल मौजूद था जो इन अमवात का सबब बना। अब सवाल ये पैदा होता है कि ये जहरीला मादा खांसी की इन अद्वियात में आया कहाँ से। दरअसल कफ सिरप्स में प्रोपिलीन ग्लाइकॉल और ग्लिसरीन का इस्तेमाल होता है। डाइथिलीन ग्लाइकॉल नामी जहरीला कीमियाई मादा भी शक्ल और दीगर खुसूसियात में ऐसा ही होता है, लेकिन सस्ता। तो पाया ये गया है कि सस्ता खाम माल खरीदने के लालच में दवा बनाने वाली कंपनियां नासाफ या आलूदा केमिकल खरीदती हैं और इसी रास्ते ये जहरीला मादा दवा में पहुंच जाता है। अद्वियात बनाने वाली कंपनियों पर यह लाजिम है कि वो इसे साफ करें, लेकिन ऐसा नहीं होता। मतलब ये कि ज़्यादा मुनाफा कमाने के लालच में इंसानी जान की परवाह नहीं की जाती। अहम सवाल ये है कि इतनी बड़ी तादाद में बच्चों की अमवात के बावजूद जहर के इस कारोबार पर रोक क्यों नहीं लगाई गई। इसका जवाब मुल्क में ड्रग्स क्वालिटी कंट्रोल के लिए जिम्मेदार महकमों को देना है। जाहिर है कि खामियां बहुत बड़ी हैं। ये भी कहा जा रहा है कि मुख्तलिफ मामलात में मुलविस पाई गई अद्वियात की कंपनियों पर सख्त कार्रवाइयाँ नहीं होती, जिससे दूसरे लालची कारोबारी इबरत हासिल करते। कई बार तो बस लाइसेंस मुअत्तल करने पर ही इक्तफा किया जाता है। अब की बार कुछ गिरफ्तारियां हुई हैं। उम्मीद है कि खतावारों के खिलाफ सख्त और मिसाली कार्रवाई होगी। उम्मीद पे दुनिया कायम है। हम और आप इसके सिवा कर भी क्या सकते हैं। बस ये कि एहतियात बरतें और जैसा कि कई डॉक्टर मशवरा देते हैं कि 5 साल से कम की उम्र के बच्चों को कफ सिरप ना पिलाएं या इससे गुरेज करें। खुदा हाफिज़।